एआई की मदद से कैसे आवाज़ बढ़िया क्लीन लाए और आवाज़ वीडियो में कैसे पूरा बैकग्राउंड हटाया जाए, जो पीछे का आवाज़ आता है सिर्फ आपका आवाज़ आए एआई की मदद से। आप देखिए कैसे, यहाँ से देखो ये जो लिखा है आप इसे क्रोम पे लिखे, गूगल पे, उसके बाद ये आएगा, इसको टिपें। उसके बाद यहाँ से डायरेक्ट डायरेक्ट इसको टिपें, इसको इसको टिपेंगे, यहाँ पे आएगा। यहाँ से देखो 500 MB तक देखो। उसके बाद डायरेक्ट यहाँ से आपको आइडियो का ही होगा। यहाँ से मैं वीडियो, मेरे पास वीडियो का ये, मैं यहाँ से किया, थोड़ा टाइम लगेगा, थोड़ा टाइम लगेगा। अभी देखो थोड़ा देर में हो जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ये घूम रहा है, बस हो ही गया, हो गया है। चलो बाय बाय, लाइक करें, सब्सक्राइब करें।